गाइस, तो आज मैं लाया हूँ बिरयानी। इसमें 4 चिकन पीसेस हैं, प्याज आई है इसके साथ, और इसके साथ आया रायता। ये मेरे को पड़ी है 200 रुपए की। चलो शुरू करें, लेट्स डिग इन। फर्स्ट बाइट, मजा आ रहा है। एक पंजाबी रेस्टोरेंट से लाया हूँ। बहुत सी बिरयानी में टेस्ट नहीं होता, मतलब सिर्फ खड़े मसाले का। बाकी उनका जो चिकन होता है ना, बहुत वैसा रहता है। तो बोलते हैं जैसे बॉइल्ड चिकन हो। इसका चेक करते हैं इसका कैसा है। इसका चिकन उनसे बाहर होता है। रायता टेस्ट करते हैं। इसमें खीरे हैं, धनिया और मिर्च है। बिरयानी के साथ कैसा लगता है? One more bite. Done. भाई मजेदार है, बहुत ज्यादा मजेदार है। पीसेस को ठंडा ठंडा रायता। ओहो, बाइट खतरनाक सी। मजेदार। भाई अगर किसी को भूख लगी हो ना, तो अपना खाना लेके बैठना, तो ये बहुत ज्यादा अच्छी होगी।
आप लोगों को ये कैसे लगता है, जो ऊपर की कार्टिलेज टाइप की होती है ना, ये कैसे लगता है आपको? I hope you are all just enjoying the video. अगर आपको कोई सा भी खाना पसंद हो उसके बारे में मेरे को कमेंट में बता देना, मैं मुझे और उसको जरूर रखने की कोशिश करूँगा। जबरदस्त हो रही है, मतलब मेरे शहर में एटलीस्ट ऐसी बिरयानी मिलना तो मुश्किल है। मेरे शहर की बिरयानी में कोई टेस्ट नहीं है। ओ भाई ठंडा ठंडा। बिग बाइट बनाए। ओ भाई मजेदार। क्या बचा है चिकन? ओ भाई चिकन लेग पीस। सॉरी।
मजेदार। और बड़ा है भाई, अच्छा खासा बड़ा चिकन पीस। च्यू नहीं है बिल्कुल, मैं बस टाइम ले रहा हूँ खाने में। भाई ऐसा खाना खाओ मुझे और क्या ही चाहिए। तो दैट्स ऑल दोस्तों, आज हमने खाई बिरयानी। अब बता देना आपको क्या अच्छा लगता है, हम उस चीज़ को रखने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, और हो सके तो सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू।